हेलो बच्चों। ये गुड़िया की बास्केट गाड़ी है और गुड़िया खिलौनों के लिए बहुत ज़्यादा जिद कर रही है। हमने गुड़िया को बास्केट गाड़ी के साथ इस ट्रैक्टर की ट्रॉली में खड़ा किया है। और बच्चों देखो, ये तो हमारा न्यू वाला फार्म ट्रैक्टर है। कितना सुंदर और प्यारा ट्रैक्टर है। ब्लू कलर और येलो कलर का ये फार्म ट्रैक्टर गुड़िया को लेकर खिलौनों वाली शॉप पर जा रहा है। चलो ड्राइवर, गाड़ी स्टार्ट करो। हम गुड़िया को ढेर सारे नए खिलौने लेकर देंगे। अरे रुको रुको ड्राइवर। बच्चों देखो, हमारा फोन बज रहा है। लगता है किसी की कॉल आ रही है। अरे वाह बच्चों, ये देखो, ये तो हमारे मजदूरों के नंबर से फोन आ रहा है। लगता है उन्हें कोई काम है। चलो कॉल पिक करके देखते हैं। हेलो सर, क्या आपको मेरी आवाज आ रही है? हेलो सर, गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ है। आपके मजदूरों में से एक की टांग टूट गई है। अरे भैया, ये तो काम करने गए थे। कहाँ पर इनका एक्सीडेंट हुआ है? सर, खुश्क नदी के पास। आप फौरन पहुंचिए। थैंक यू सर, हम अभी पहुंच जाते हैं। ओके चलो ड्राइवर। चलो बच्चों, सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को। सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर भी करो। अरे रुको रुको ड्राइवर। अरे गजब हो गया, मेरी टांग टूट गई, बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है, कोई हेल्प कर दे। अरे बहुत दर्द हो रहा है, कोई हेल्प कर दे। पता नहीं इनमें से टांग किसकी टूटी है। लगता है इस वाले मजदूर की टांग टूट गई है। अरे बच्चों, इसकी तो एक टांग बिल्कुल ही अलग हो गई है। अब क्या होगा बच्चों? चलो देखते हैं, सिर्फ इसी एक को नुकसान हुआ है या बाकियों को भी कुछ हुआ है। चलो गाड़ी को बाहर निकाल कर देखते हैं। लगता है गाड़ी इस पत्थर से टकरा गई और उसके बाद ये वाला मजदूर यहाँ से इस खुश्क नदी में गिर गया। चलो इसको यहाँ से बाहर निकालकर यहाँ पर बिठा देते हैं और इसकी ये टूटी हुई टांग भी इसके साथ रख देते हैं। चलो बच्चों, सबसे पहले हम रेस्क्यू गाड़ी को फोन कर देते हैं। हेलो भैया, यहाँ पर खुश्क नदी के पास हमारी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया है। एक मजदूर की टांग टूट गई है, फौरन रेस्क्यू गाड़ी भेज दें। लेट मी चेक। ओके सर, 1 मिनट में आपके पास गाड़ी पहुंच जाती है। चलो हम देखते हैं कि यहाँ पर कोई और कैजुअलिटी तो नहीं है। अरे ये देखो बच्चों, ये तो एकदम फिट है। और इसके साथ देखते हैं ये ब्लू वाले की क्या सिचुएशन है। अरे वाह बच्चों, ये भी बिल्कुल ठीक है। ये देखो बच्चों, लगता है ये अपने साथ पानी वाला जग लाए थे और इनको खेतों में बहुत ज़्यादा देर तक काम करना था। चलो बच्चों, कोई बात नहीं, अब हम इनको यहाँ से लेकर सीधा घर चलेंगे। अरे सुना आपने बच्चों, रेस्क्यू गाड़ी की आवाज़ आ रही है। लगता है रेस्क्यू गाड़ी आ गई है। चलो देखते हैं। ये देखो बच्चों, रेस्क्यू गाड़ी आ गई। चलो बच्चों, हम रेस्क्यू गाड़ी की मोड़ काट कर इसको सीधा खड़ा कर देते हैं और अपने इस वाले वर्कर को रेस्क्यू गाड़ी के ऊपर बिठा देते हैं। इसकी ये वाली टांग भी साथ में रख देते हैं। बच्चों ये देखो, कितनी बुरी सिचुएशन है। चलो रेस्क्यू गाड़ी, हमारे वर्कर को लेकर यहाँ से सीधा हॉस्पिटल जाओ और इसकी अच्छे से केयर करना। चलो बच्चों, अब हम बाकी के मजदूरों को यहाँ से अपने साथ ले जाते हैं और हम जा रहे थे अपनी गुड़िया को नए खिलौने लेकर देने के लिए। अपना ये फ़ोन उठाकर गुड़िया की बास्केट में रख लेते हैं। चलो ड्राइवर, दोनों गाड़ियों को बराबर लेकर आगे चलो।
अरे रुको रुको ड्राइवर, बच्चों ये देखो, यहाँ पर तो बहुत सारे एनिमल्स जमा हैं। पता नहीं ये किस लिए जमा है। ये यहाँ पर जिराफा है। और बच्चों ये देखो, वाइट और ब्लैक कलर वाला यहाँ पर एक ज़ीब्रा है। और इसके साथ यहाँ पर शेर भी है। और बच्चों ये देखो, यहाँ पर तो एक हॉर्स भी है। लेकिन बच्चों ये यहाँ पर किस लिए इकट्ठे होंगे? लगता है यहाँ पर कुछ है। ये देखो, येलो कलर का कुछ नजर आ रहा है। चलो बच्चों, इससे मिट्टी हटाकर देखते हैं। अरे ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो एक गाड़ी है। लगता है मिट्टी में गाड़ी दबी हुई थी और ये सारे एनिमल इसलिए यहाँ पर जमा थे। चलो बच्चों, अब इस गाड़ी को यहाँ से निकालकर बाहर खड़ा कर देते हैं। चलो इससे मिट्टी हटा कर देखते हैं। अरे वाह बच्चों, ये देखो, यहाँ पर तो वाइट कलर की एक प्यारी सी मिनी कार है। बच्चों देखो, ये कितनी प्यारी और सुंदर गाड़ी है। मिनी कार और ये वाली बड़ी गाड़ी यहाँ पर मिट्टी में थी, इसीलिए ये ढेर सारे एनिमल यहाँ पर इकट्ठे हुए थे। चलो बच्चों, हम ये दोनों गाड़ियाँ यहाँ पर खड़ी कर देते हैं और हम चलते हैं फौरन अपनी गुड़िया को नए खिलौने दिलवाने के लिए। गुड़िया, तुम चिंता न करो, हम आज तुम्हें ढेर सारे नए खिलौने लेकर देंगे। चलो ड्राइवर, आगे चलो। अरे रुको रुको ड्राइवर, बच्चों ये देखो, यहाँ पर तो हमें ब्लू कलर की कोई चीज नजर आ रही है। पता नहीं बच्चों ये क्या चीज है। अरे ये देखो बच्चों, लगता है ये किसी चीज का फैन है। पर बच्चों ये किस चीज का फैन होगा? चलो इससे मिट्टी हटाकर देखते हैं। अरे वाह बच्चों, ये देखो, यहाँ पर तो ब्लू कलर का प्यारा सा हेलीकॉप्टर है। बच्चों देखो, हेलीकॉप्टर कितना ब्यूटीफुल और सुंदर लग रहा है। और इसके तो 4 फैन भी हैं। चलो बच्चों, हम ये हेलीकॉप्टर उठाकर अपनी गुड़िया को दे देते हैं। ये लो गुड़िया, हमें यहाँ पर मिट्टी में से नया हेलीकॉप्टर मिला है। चलो तुम ये हेलीकॉप्टर ले लो। नहीं, मुझे ये हेलीकॉप्टर नहीं चाहिए, मैंने नए खिलौने लेने हैं। अरे सुना आपने? बच्चों, गुड़िया कह रही है कि उसे ये हेलीकॉप्टर नहीं चाहिए, उसे नए खिलौने लेने हैं। ये हेलीकॉप्टर किसी और का होगा। चलो बच्चों, हम हेलीकॉप्टर को यहीं पर खड़ा कर देते हैं। और ये देखो बच्चों, हमें यहाँ पर मिट्टी के अंदर कुछ और भी नजर आ रहा है। पता नहीं बच्चों ये क्या चीज होगी। अरे देखो, लगता है यहाँ पर 2 व्हील हैं। शायद ये किसी गाड़ी के व्हील होंगे। व्हील्स तो बाहर नहीं निकल रहे। लगता है यहाँ पर एक पूरी गाड़ी है। अरे ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो एक टैक्सी है और ये 2 व्हील जो हमें नजर आ रहे थे ये टैक्सी के थे। चलो बच्चों, टैक्सी को हमने मिट्टी से बाहर निकाल दिया। अब इसको हेलीकॉप्टर के साथ यहीं पर खड़ा कर देते हैं और ट्रैक्टर ट्रॉली और डंपर गाड़ी को लेकर यहाँ से आगे चलते हैं। अरे रुको रुको ड्राइवर, बच्चों ये देखो, हम यहाँ पर खिलौनों वाली शॉप पर आ गए हैं। अरे बच्चों ये देखो, यहाँ पर तो एक नन्हा सा शॉपकीपर भी है। चलो ऐसा करते हैं, गुड़िया को हम ट्रॉली से उतार कर यहाँ पर खड़ा करते हैं और गुड़िया से पूछते हैं कि उसे इन खिलौनों में से कौन सा खिलौना पसंद है। जो खिलौना गुड़िया को पसंद आएगा हम उठाकर गुड़िया की बास्केट में डाल देंगे। अब गुड़िया की बास्केट में से अपना ये फ़ोन उठाकर अपने फार्म ट्रैक्टर की छतरी पर रख देते हैं।
चलो गुड़िया। मुझे येलो कलर वाली पुलिस बाइक प्ले कर दे। अरे बच्चों ये देखो, गुड़िया कह रही है कि उसे फर्स्ट लाइन वाली ये पुलिस बाइक पसंद है। बच्चों देखो, यहाँ पर तो एक पुलिस बाइक भी है। अरे वाह बच्चों, ये देखो, पुलिस बाइक तो बहुत ज्यादा सुंदर और प्यारी है। चलो बच्चों, हम इस पुलिस बाइक की कीमत पूछते हैं। अरे शॉपकीपर, ये पुलिस बाइक कितने की है? अंकल ये 30 रुपए की है। बच्चों ये पुलिस बाइक 30 रुपीज की है। चलो हम ये पुलिस बाइक गुड़िया की बास्केट में रख देते हैं। और देखो गुड़िया, तुम्हें इन ढेर सारे खिलौनों में से और कौन सा खिलौना पसंद है? सच कहूँ तो मुझे ये एरोप्लेन बहुत पसंद आ रहा है। अरे बच्चों ये देखो, गुड़िया कह रही है कि उसे ये एरोप्लेन पसंद है। अंकल ये आपको 50 रुपीज में मिलेगा। चलो बच्चों 50 रुपए और ये इस पुलिस बाइक के 30 रुपए, टोटल हमने शॉपकीपर को 80 रुपए देने हैं। चलो गुड़िया देखो, क्या पता तुम्हें कोई और खिलौना भी पसंद आ जाए। बच्चों देखो, गुड़िया कह रही है कि उसे ये आर्मी ट्रक भी चाहिए। अरे भैया, ये आर्मी ट्रक कितने का है? 20 रुपए। 20 रुपए का। चलो बच्चों, हम ये आर्मी ट्रक भी ले लेते हैं। और अब हमने शॉपकीपर को टोटल 100 रुपीज देने हैं। चलो गुड़िया, और देखो, तुम्हें कोई और खिलौना भी पसंद आ रहा है? नहीं, बस ये खिलौने काफी है, मैं इन्हीं के साथ खेलूंगी। थैंक यू। बच्चों देखो, गुड़िया कह रही है कि उसे ये 3 खिलौने काफी हैं, वो इन्हीं 3 खिलौनों के साथ खेलेगी। चलो बच्चों, अब हम ये 100 रुपया शॉपकीपर को दे देते हैं। ये लो शॉपकीपर, इन 3 खिलौनों के 100 रुपए तुम ले लो। बच्चों अब हम ये खिलौने लेकर यहाँ से सीधा हॉस्पिटल चलते हैं। चलो बच्चों, सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को, सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर भी करो। बाय बाय बच्चों।